Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. How are you, students of class 4? Hopefully, you all will be fine and studying properly. Okay, students, now today we are going to study about freezing. In the previous lecture, we have studied about the evaporation, condensation, and water cycle. I have described all these three processes. Now, today I am going to describe about the freezing process. Now, what is freezing? I think you all have the idea of freezing because all of us has the freezer in our homes, so we all have the idea of freezing. Okay, now I will define it. Please look at your book, page number 89. When liquid water is cooled to 0 degrees centigrade or 0 Celsius, it changes to a solid form known as ice. This process of changing water from liquid form to solid form is called as freezing. ठीक है, यानी क्या होता है कि जब हम किसी लिक्विड को फ्रीज़र में रखते हैं और जब टेम्परेचर जो है वो 0 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, तो आपको पता है कि जो वाटर है, ठीक है, लाइक आइस क्यूब रखे हैं आपने फ्रीज़र में, तो जो वो वाटर की फॉर्म में होगा, लेकिन जब उसका टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे पहुंच जाता है, तो जो वाटर है दैट विल टर्न इनटू द सॉलिड फॉर्म इन द फॉर्म ऑफ आइस क्यूब्स. ओके, दैट दिस प्रोसेस इज नोन एज द फ्रीजिंग प्रोसेस. ठीक है, इसमें क्या होता है कि इसमें जो लिक्विड होता है, यानी वाटर जो लिक्विड फॉर्म में है, वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, और जो है सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होने के बाद वो आइस क्यूब्स फॉर्म करता है. इसी तरह से विंटर सीजन में आप देखते हैं कि कहीं कहीं जो है आइस फ्रीज होती है. ठीक है, किसी बहुत ज़्यादा कोल्ड एरिया में जो है आइस फ्रीज हो सकती है, एज यू कैन सी ऑन द स्क्रीन. सो दिस ऑल आर द एग्जाम्पल्स ऑफ फ्रीजिंग. So freezing is the most important process which we observe in our daily life, as we all have the freezers, fridge and freezer in our home. So you all have the idea. So one important thing that you have to remember, this thing that the water will turn into the solid form at 0 degree centigrade temperature. Okay, so it means it will freeze at 0 degree centigrade temperature. So it will start to turn from liquid to solid form at 0 degree centigrade temperature. So or when it is kept at this temperature for the sufficient time, so it will turn into the solid form. So and it will form the solid pieces. So that is known as the freezing. Okay, students, it was all about the freezing. Now let's move towards the today's homework. As you know that we have done all the topics of this chapter, we have done all the topics like as we have done the I will take the name of the topics, like as we have studied the definition of air, then we have studied what causes the winds to blow, then we studied about the sea breeze, land breeze and their diagrams, then weather. Okay, then we studied about the water, evaporation, factors affecting evaporation, then the condensation, freezing and water cycle. We have covered all these topics. Okay, now we have I have given you 8 questions to do in this belonging to this chapter. Okay, so the question answer portion we have finished. Students, now we will move towards the objective portion. Okay, now please look at your book, page number is 87. Okay, students, into your book, page number 87. Now you know there is a box. Now you know at the page number 87, fill in the blanks. Okay, our earth is surrounded by a layer of air called dash. What will we write? What we can write in the dash, students? We can write in the dash as atmosphere. Okay, I'm repeating, our earth is surrounded by a layer of air called atmosphere. Next point, number, it is the number one point. Number two point, नंबर्स यहाँ नहीं लिखे हुए, आप नंबर डाल लीजिएगा. ठीक है, नंबर टू पॉइंट, द सी द डैश ब्रीज ब्लोज फ्रॉम सी टूवर्ड्स द लैंड ड्यूरिंग द डे. सो हियर यू विल राइट सी ब्रीज. ओके, नेक्स्ट पॉइंट, थर्ड नंबर थर्ड पॉइंट, द डैश ब्रीज ब्लोज फ्रॉम लैंड टूवर्ड्स द सी एट नाइट. इन डैश यू विल राइट लैंड, लैंड ब्रीज. ओके, नंबर वन में एटमोसफेयर, नंबर टू में सी, नंबर थ्री में लैंड. ठीक है, so these are three fill in the blanks from page number 87. Now please move towards the next objective. Look at the page number 89, students. There are also the fill in the blanks given in the book, page number
is 89. Please look into your book, page number 89. Now you know. अच्छा now you know कि heading नहीं डालनी है आपने, सिर्फ आप simple heading डालेंगे fill in the blanks की, ठीक है? और फिर उसके बाद आप start कर देंगे काम. अच्छा अब ये यहाँ से आपका point बनेगा number 4 point. क्या बनेगा? पिछले point 3 points हो गए, ये number 4 point होगा, ठीक है? Higher the temperature dash is the rate of evaporation. Faster is the rate of evaporation. ठीक है, what is that? Faster is the rate of evaporation. Okay, number 5 point. Rate of evaporation depends on blowing of dash wind. ठीक है, rate of evaporation depends on blowing of wind. Okay, now next 6 point. Number 6 point. A wet cloth will dry dash if it is spread out. ठीक है, a wet cloth will dry faster if it is spread out. ठीक है, अगर इसको हम कपड़े को खोल के बिछाएंगे तो वो जल्दी ड्राई हो जाएगा. सो इट इज़ द नंबर 6 पॉइंट. ओके ओके स्टूडेंट्स, फिल द ब्लैंक्स आपके 6 पॉइंट्स हो गए. तो आप अपने 1 2 3 4 5 6 पॉइंट्स करके आपने लाइन वाइज लिख देने हैं. ये फिल द ब्लैंक्स हैव बीन फिनिश्ड. नाउ प्लीज लुक एट द पेज नंबर 91. नेक्स्ट एक्सरसाइज स्टार्टिंग, इट इज द फिल द ब्लैंक्स विद द करेक्ट ऑप्शन. ठीक है, इसका क्वेश्चन अलग से बनेगा. पेज नंबर 91 पे देखें. ठीक है, फिल द ब्लैंक्स विद द करेक्ट ऑप्शन. तो ये एमसीक्यूज टाइप के क्वेश्चन हैं, के सेंटेंसेस हैं. तो इसको आपने अलग से क्वेश्चन लिख के इसको करना है. ठीक है, फिल द ब्लैंक्स विद द करेक्ट ऑप्शन. यू विल राइट दिस क्वेश्चन, देन यू विल सॉल्व इट. लुक एट योर बुक, पेज नंबर 91 स्टूडेंट्स. फर्स्ट पॉइंट, अवर अर्थ इज सराउंडेड बाय अ लेयर ऑफ एयर कॉल्ड डैश एटमॉस्फेयर स्टॉर्म. टू ऑप्शंस आर गिवन हियर, सो राइट ऑप्शन इज एटमॉस्फेयर. आप राइट ऑप्शन पे राइट भी लगाएंगे और उसको आप डैश में भी लिखेंगे, दोनों काम करेंगे. ठीक है, यू विल राइट द ऑप्शंस. ऑप्शन लिखना नेसेसरी है, ऑप्शन जरूर लिखेंगे. ऑप्शन के बगैर जहर सही नहीं होगा. यू हैव टू राइट द ऑप्शंस. ऑप्शंस लिखेंगे आप, उसके बाद जो है आप ऑप्शन को डैश में भी लिखेंगे. नंबर 2 पॉइंट स्टूडेंट्स, वार्म एयर इज डैश देन कोल्ड एयर हैवियर लाइटर. लाइटर, ओके, ऑब्वियसली लाइटर. वार्म एयर इज लाइटर देन कोल्ड एयर. ठीक है, आप लाइटर लिखेंगे डैश में और लाइटर पे टिक मार्क भी करेंगे. ओके नाउ नेक्स्ट नंबर 3 पॉइंट, द प्रोसेस इन विच वाटर चेंजेस फ्रॉम लिक्विड फॉर्म टू सॉलिड फॉर्म इज कॉल्ड एज डैश. ठीक है, वो प्रोसेस जिस अभी पढ़ा है हमने, वो प्रोसेस जिसमें जो है लिक्विड जो है वो सॉलिड में चेंज हो जाएगा, दैट विल बी कॉल्ड एज फ्रीजिंग. टू ऑप्शन आर गिवन हियर, ऑपरेशन फ्रीजिंग. सो राइट ऑप्शन इज द राइट आंसर इज द फ्रीजिंग. नंबर 4 पॉइंट, व्हेन लिक्विड वाटर इज कूल टू 0 डिग्री सेंटीग्रेड इट चेंजेस टू डैश आइस स्टीम. ठीक है, जब 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे कोई लिक्विड वाटर चेंज होता है तो क्या बनता है, ये आइस फॉर्म करता है, सॉलिड चीज फॉर्म करता है. कौन से टेम्परेचर पर? 0 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे. ओके, आई एम रिपीटिंग, व्हेन लिक्विड वाटर इज कूल टू 0 डिग्री सेंटीग्रेड इट चेंजेस टू आइस. ओके, यानी फ्रीजर में जो आइस कौन से टेम्परेचर पर बनती है, 0 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे लिक्विड जो है वो सॉलिड फॉर्म में यानी आइस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है. ओके, सो इट इज़ द राइट आंसर. सो दीज आर 4 पॉइंट्स. ओके नाउ प्लीज़ टर्न द पेज, पेज नंबर इज 92. ओके स्टूडेंट्स, पेज नंबर 92, देयर इज अ पॉइंट, पॉइंट नंबर 5, व्हेन इट इज कोल्ड द रेन ड्रॉप्स फ्रीज एंड टर्न इनटू डैश हेल फॉग. ठीक है, देखें क्या लिखा हुआ है कि जब ये बहुत कोल्ड होता है तो जो रेन ड्रॉप्स हैं वो किस में टर्न हो जाते हैं, हेल में टर्न हो जाते हैं. नाउ व्हाट इज मीन बाय हेल, हेल मीन्स लाइक ओले, ओले जिसे कहते हैं ना उर्दू में. ठीक है, जब बहुत कोल्ड होता है तो जो पानी के जो खतरे हैं, जो रेन ड्रॉप्स हैं, वो क्लाउड्स से नीचे आते आते वो क्या है, सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिसे हम हेल कहते हैं या इसे हम उर्दू में कहते हैं ओले. ठीक है, या आपने कभी कभी हो सकता है कहीं पर ऑब्जर्व किया हो, ठीक है, लेकिन सुना तो ज़रूरी होगा सबने और कहीं ना कहीं देखा भी होगा कि जो है जो रेन ड्रॉप्स हैं वो बहुत ज़्यादा कोल्ड वेदर की वजह से किसी कुछ एरियाज में वो जो है सॉलिड आइस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं. तो उस जो वो आइस होती है वो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं हेल. ओके, एज यू कैन सी ऑन द स्क्रीन. ओके स्टूडेंट्स, ओके स्टूडेंट्स, वी हैव डन दिस चैप्टर, वी हैव फिनिश दिस चैप्टर. दीज आर द लास्ट ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द चैप्टर. वी हैव डन द क्वेश्चन आंसर, देर आर 8 क्वेश्चन आंसर. आई हैव प्रोवाइडेड यू ऑन इन द ग्रुप ऑफ क्लास 4 डेटेड 22 मई. ठीक है, 22 मई को मैंने दोबारा से, ठीक है ना, लेक्चर के साथ तो मैं देती रही हूँ क्वेश्चन आंसर, लेकिन 22 मई को मैंने दोबारा से जो है ना स्टूडेंट्स की कन्वीनियंस के लिए दोबारा से जो है इसको मैंने सारे क्वेश्चन आंसर, सारा होमवर्क, चैप्टर सेफ्टी और चैप्टर एयरपोर्टर एंड वेदर का मैंने 22 मई को दोबारा से ग्रुप पे डाला था. किसी को प्रॉब्लम हो तो आप जो है वहाँ दोबारा से ग्रुप पे 22 मई पे जाके, क्लास 4 के ग्रुप पे 22 मई पे जाके आप चेक कर सकते हैं, या लेक्चर्स में भी आप साथ साथ चेक कर सकते हैं. ठीक है, सो आई हैव सेंट द होमवर्क इन सीक्वेंस, सो प्लीज़ डू कम्प्लीट दिस 8 क्वेश्चन आंसर एज आई हैव गाइडेड यू, एंड आफ्टर दैट
डू द ऑब्जेक्टिव्स एज आई हैव गाइडेड यू. ओके, जैसे आज गाइड किया है मैंने वैसे ऑब्जेक्टिव कर लेगा, फिर आपका ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा. देन फ्रॉम द नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टार्ट द न्यू चैप्टर. ओके स्टूडेंट, थैंक यू, टेक केयर. ओके, आफ्टर कंप्लीटिंग प्लीज सबमिट योर रजिस्टर इन स्कूल फॉर चेकिंग थिंग. And please, when you do the work, use the dark pencil, leave the line, give the space between the words, be careful about the writing, improve your writing, okay, do neat and clean work, use the colors where they are required, in the diagram use the colors, okay, do the proper work. Thank you, take care, Allah Hafiz.